ये R134 का कंप्रेसर है, इसको हमने आज चेंज किया है और इसकी गैस रिफिलिंग कर रहे हैं। 134 नंबर गैस है जो इसमें रिफिल हो रही है। ठीक है जी, इसका कंप्रेसर ख़राब हो गया तो हमने इसकी कंप्रेसर को चेंज किया और दूसरा डाला 10 पास का, और R134 गैस रिफिलिंग कर रहे हैं इसके अंदर। ये इसका बैक चल रहा है, 20 पे इसका बैक प्रेशर है और फ्रिज चल रही है। करंट जाली इसकी गर्म है।